कबाब की रेसिपी है जो हमने बहुत ही जूसी और सॉफ्ट कबाब तैयार किए हैं। ये आप देख सकते हैं, इसके अंदर हमने टमाटर, शिमला मिर्च, अदरक, हरी मिर्चें और बहुत ही मज़े के जायके वाले कबाब की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने 1 किलो चिकन का कीमा ले लिया था और उसके साथ ही मैंने 2 मीडियम प्याज भी डाल दिए थे, साथ ही उनको कीमा कर लिया था। और यहाँ पे मैंने 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पाउडर डाल दिया है इसके अंदर। कीमा बहुत सॉफ्ट और बारीक होना चाहिए, तभी हमारे कबाब जो हैं बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी बनेंगे। यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून नमक डाल दिया है। 1 टीस्पून इसके अंदर मैंने लाल मिर्चों का पाउडर डाल देना है, ये आप देख सकते हैं। हाफ टी स्पून इसके अंदर मैं काली मिर्चों का पाउडर डाल रही हूँ। 1 टीस्पून इसके अंदर धनिया पाउडर चला जाएगा। 1 टीस्पून इसके अंदर जीरा पाउडर चला जाएगा, ये आप देख सकते हैं। ये जीरा पाउडर 1 टीस्पून इसके अंदर चला गया। ऑल स्पाइस 1 टीस्पून चला गया। ये तिक्का मसाला 1 टीस्पून इसके अंदर डाला है और चाट मसाला भी 1 टीस्पून इसके अंदर डाल रही हूँ। चाट मसाले से भी, तिक्के मसाले से भी कबाबों में बहुत ही तीखा सा टेस्ट आ जाता है। तो बस ये तमाम मसाले हमारे चले गए। ऑल स्पाइस भी हाफ टीस्पून डाला था और यहाँ पे मैंने धनिया और हरी मिर्चें और पुदीना, इन तमाम चीज़ों को बारीक काट लिया था। छोटी सी 1 शिमला मिर्च भी मैंने बिल्कुल बारीक काट के वो भी इसके अंदर ऐड कर दी थी। बस इन तमाम चीज़ों को आप इसके अंदर डाल दें। अब मैंने 2 लेमन लिए थे, उनका जूस भी इसके अंदर डाल रही हूँ। ये आप देख सकते हैं, 2 लेमन उनका जूस मैंने इसके अंदर डाल दिया और 4 मैंने इस ब्रेड के स्लाइस लिए थे, उनको मैंने चूरा कर लिया था, वो भी इसके अंदर डाल रही हूँ। ब्रेड के स्लाइस डालने से क्या होगा कि हमारा जो कीमा है बहुत ही सॉफ्ट और यमी बनेगा और ये जो कबाब जब हम इसको फ्राई करेंगे तो बिल्कुल नहीं टूटेंगे हमारे कबाब। और कीमे के अंदर थोड़ा बहुत जो पानी होता है प्याज का या कीमे का, तो ब्रेड के जो स्लाइस है या इसका चूरा है ये तमाम उसको पानी को जज्ब कर लेगा। तो बहुत आसान व्यूअर्स ये रेसिपी है। तमाम मसालों के साथ, ब्रेड के साथ, इन तमाम चीज़ों को मैंने हाथ से अच्छे से मैश कर लिया है ताकि चिकन के अंदर तमाम मसाले और बिल्कुल स्मूथ हो जाए हमारा चिकन। व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो जल्दी से मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। ये आप देख सकते हैं कीमा हमारा बहुत स्मूथ रेडी हो गया है। अब इसके मैंने कबाब तैयार कर लिए हैं। ये तमाम कबाब मैंने तैयार कर लिए हैं। अब इनको मैं थोड़े से ऑयल के साथ इनको फ्राई कर लूँगी। ऑयल मैंने ज़्यादा नहीं डाला, थोड़ा सा ऑयल डाला है, बस थोड़ा सा ऑयल डाल के तमाम कबाब इसमें डाल के इनको मैं दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लूँगी। जब कबाब अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तो मैंने 3 से 4 टमाटरों को चौकोर काट लिया था और 1 बड़ी शिमला मिर्च के बीज निकाल के उनको भी काट के रख लिया और अदरक और थोड़ा सा हरी मिर्चें वो भी मैंने काट के रख ली हैं। तो ये सब्जियां वेजिटेबल हैं जो हम कबाबों के अंदर डालेंगे, जिसकी वजह से हमारे कबाब बहुत ही जूसी और मज़े के बनने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं दोनों साइड से अच्छे से मैंने कबाबों को कुक कर लिया है। कलर आ गया दोनों साइड से अच्छे से। अब ये मैंने 3 से 4 टमाटर चौकोर काट लिए, 1 शिमला मिर्च थी, अदरक था थोड़ा सा और हरी मिर्च 1 से 2 हरी मिर्चों को बारीक काट लिया, बस वो भी इसके अंदर डाल दूंगी। ये देख सकते हैं आप, डाल के 5 मिनट के लिए आपने हल्की आंच पे इनको कुक कर लेना है ताकि सब्जियों का जो कच्चापन है, टमाटरों का जो शिमला मिर्च का कच्चापन दूर हो जाए। और इसके अंदर हमने 1 टीस्पून चाट मसाला पाउडर डाल देना है और थोड़ी सी नमक और हल्का सा काली मिर्च मैंने डाल देनी है। ये देख सकते हैं आप, थोड़ा सा चाट मसाला इसके अंदर चला गया और हल्का सा इसके अंदर मैंने नमक भी डाल दिया था और थोड़ा सा इसके अंदर काली मिर्चें डाल दी थी ताकि थोड़ा सा टेस्ट वेजिटेबल में भी आ जाए, वेजिटेबल हमारी फीकी फीकी ना लगे। तो बस व्यूअर्स, इसको 5 मिनट के लिए हल्की आंच पे मैंने कुक कर लेना है और फिर बाद में इसको जब डिश आउट करेंगे तो इसके ऊपर से हमने लेमन डाल के इसको इंजॉय करें। बहुत ही मज़े की रेसिपी है। ये आप देख सकते हैं 5 मिनट हल्की आंच पे मैंने कुक किया कबाबों को। कबाब हमारे कितने जूसी आपको नज़र आ रहे होंगे, बहुत सॉफ्ट हमारे कबाब तैयार हो गए। तो इनको अब हम डिश आउट कर लेते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। तो व्यूअर्स, आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो जल्दी से मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें मेरी वीडियो को।